बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो यहाँ मैंने कहवा लिया है, बनफशी कहवा। ये देखें, ये है बनफशी कहवा, अपकरी वालों का है। ये लिखा है अपकरी, ये देखें, ठीक है। ये वाला 1 चम्मच, और ये वाला कहवा है मरियम परवेज़ का जो टोटका है, ये वो वाला कहवा है 1 चम्मच। ये वाला ही टीस्पून लिया मैंने। ये अलसी, मेथरे, मेथी दाना बोलते हैं, और अलसी, ये सॉरी कलवंजी। तो ये दोनों कहवे मैंने क्यों लिए हैं ये मैं आपको बताती हूँ। पहले मैं आपको ये बता दूं कि 3 दिन पहले मेरी तबीयत ख़राब हुई थी, बहुत ज़्यादा गला दुख रहा था। तो मेरे हस्बैंड ने कहा मैं कहवा बना के देता हूँ, तो मैंने कहा रुके, मैं ना आपको एक कहवा बताती हूँ, वो आप मुझे बना के देना। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो रज़ी ने मुझसे पूछा कि ये किसका कहवा है ना, किसका है ये टोटका। मैंने कहा जिसका भी है ना ये ज़रूर काम करेगा। मैंने रिव्यूज़ चेक किए हैं, किसी ने 1 दफ़ा पिया, 2 दफ़ा पिया, तो वो ठीक हो गया। तो मैंने कहा मैं भी जल्दी ठीक हो जाऊँगी। तो फिर मैंने ये वाला कहवा पिया और ये वाला भी पिया। दूसरे दिन मैंने ये बनफशी कहवा पिया है। अब कहवा है बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, जिनका गैस का प्रॉब्लम होता है उनके लिए। मरियम परवेज़ ने जो बताया था बिल्कुल परफेक्ट बताया था कि ये कहवा वाकई में बहुत अच्छा है। लेकिन उनके जो कमेंट्स आ रहे थे ना नीचे कि मैंने 1 दफ़ा कहवा पिया, मैं हफ्ते से मेरा गला दुख रहा था, मैंने 1 दफ़ा पिया, मैं ठीक हो गई। फिर मेरी बेटी 10 दिन से बीमार थी, मैंने उसे कहवा दिया, वो ठीक हो गई। अच्छा, मैंने भी ये कहवा फिर ट्राई किया, अलसी, मेथी दाना, कलवंजी। ये मैंने 3 दफ़ा पिया, लेकिन मुझे फ़र्क नहीं पड़ा मेरे गले को। फिर मैंने दूसरे दिन ये वाला बनफशी कहवा पिया, जो कि हम यूज़ कर रहे हैं 1 साल से। तो मैंने ये पूछना था कि जिन्हें 24 घंटों में फ़र्क पड़ गया 1 दफ़ा पीने से, जिनका गला 15 दिन से बीमार ख़राब था, तो मैं कि लोहे दी बनी हुई है कि मेरा नहीं गला ठीक हुआ, मेरा नहीं बुखार उतरा। ये अपनी जगह अच्छा है कहवा, ये नहीं कह सकते नहीं अच्छा है, बच्चों के लिए अच्छा है, क्योंकि ये गर्म चीज़ें हैं। मेथी दाना गर्म, अलसी गर्म, और कलवंजी भी गर्म होती है। तो ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा है। जो लोग ये कहते हैं ना कि मुझे 1 ही दफ़ा पीने से फ़ायदा, अरे भाई तुम लोगों को फ़ायदा हो गया तो मैनू क्यों नहीं फ़ायदा हो जाएगा, मैनू भी हो जाता फ़ायदा। मैं अभी भी 6 दिन हो गया, मेरा गला इतना ख़राब है और मुझसे अभी भी बोला नहीं जा रहा। फ़िलहाल मैंने ये वाला कहवा अपने लिए बनाना, ये मैं बच्चों को दूँगी। जो मेरा छोटा बच्चा है उसके लिए ये बहुत अच्छा है, और ख़ुद भी पी लूँगी। लेकिन फ़र्क मुझे बनफशी कहवे से पड़ा है, ये वाला, ठीक है। ये अपकरी का है। अभी इसको पकाना कैसे है, दोनों का मेथड सेम है। अभी मैंने पानी ले लिया, मैं दिखाती हूँ आपको पानी। तो यहाँ पे मैंने 2 कप पानी लिया, इसमें भी 2 कप है और इसमें भी 2 कप पानी है। चूल्हा अभी नहीं चलाया, चूल्हा भी चलाऊंगी। चूल्हा चल गया, थोड़ा आहिस्ता कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया आहिस्ता, और ये भी हो गया आहिस्ता। जैसे कि आप सबको पता है कि कहवा पकाने का मेथड एक ही होता है। पहले पानी को गर्म करते हैं, जब हल्के से बबल्स आना शुरू हो जाते हैं, फिर आपके जो कहवे की चीज़ें होती हैं वो आपने इसमें ऐड कर देनी होती है। तो अभी ये पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए, फिर मैं इसमें वो जो कहवे की चीज़ें वो मैं इसमें ऐड करूँगी। एक और चीज़ आपको बताऊँगी जो आपके लिए, आपके बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, और इंशाल्लाह ताला जो भी मेरी वीडियो देखेगा उसे वो चीज़ ज़रूर पसंद आएगी। तो अभी ये गर्म, ज़रा आपको पता है ना लेट ही होता है, तो मैं ना इसलिए इन पर यह कवर दे रही हूँ कि वो जो भाप है ना उसकी वजह से जल्दी गर्म हो जाए। तब तक मैं आपको बनफशी कहवे के जो फ़ायदे हैं ये बताती हूँ कि ये आपका बुखार, आपकी खांसी, आपका नज़ला, आपका ज़ुकाम, आपकी छींकें, आपकी एलर्जी, जितना भी आपको इस टाइम कोई प्रॉब्लम होगा ना, कोरोना का भी अगर पेशेंट है उसके लिए भी ये कहवा बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपको पता है अपकरी की जितनी भी चीज़ें होती हैं, एक तो ये हर्बल होती हैं, अच्छी होती हैं, जड़ी बूटियों से तैयार होती हैं। तो ये पानी उबल रहा है, ये वाला मैंने इसमें डाल दिया, ठीक है। और ये वाला चला गया इसमें, ठीक है। ये खशखाश है, ये भी मैं आपके सामने लेती हूँ। ज़्यादा नहीं लूँगी, बहुत कम लूँगी। ये देखें इतनी सी है, इतनी सी, क्योंकि 2 कप पानी है ना, इसलिए ये खशखाश मैं उसमें डालती हूँ। ये खशखाश ये इसमें डाल दी।
अच्छा, जो कावा होता है ना उसको ज़्यादा देर बिल्कुल भी नहीं पकाती है। कुछ कावे ऐसे होते हैं कि आपने पानी पका लिया और उसका ढक्कन दे, चीज़ जो भी आपने कावे किया ना वो डाल देनी, ऊपर ढक्कन दे देना है। ये भी सिंपल तरीका होता है। लेकिन कुछ कावे ऐसे जिसमें 2 से 3 मिनट पकाना होता है। कावों को 2 से 3 मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि पानी पहले से गर्म था। अच्छा, ये मैंने खशखाश क्यों ऐड किया? खशखाश इसलिए ऐड किया, जब बंदा बीमार होता है ना उसे नींद नहीं आती है, तो खशखाश का जो कावा पीने से एक तो नींद आती है। जो माँ फीडिंग करवा रही होती है ना बच्चों को, उन मदर्स के लिए खशखाश का कावा बहुत अच्छा है। लेकिन खाली खशखाश का कावा बिल्कुल नहीं पीते हैं, किसी ना किसी कावे में डाल के जरूर पीते हैं। ये देखिए इसका कलर कितना प्यारा आ रहा है ना। मेथी दाने और ये कलवंजी का कावा तो हम लोग पीते रहे हैं ना, बच्चों को पिलाते रहे हैं। लेकिन अलसी का जो ऐड है ये मैंने मरियम परवेज़ की तरफ से ऐड किया था कि कैसा है। तो अच्छा है कावा, जो भी हो अच्छा होता है। अगर आप खाली पत्ती का भी कावा बना लें तो वो भी अच्छा होता है। अब मैंने आपको इनके बेनिफिट भी बता दिए हैं। ये वाला जो कावा है, ये जैसे कि आप बच्चे को ये वाली टीस्पून जो है ये भी पिला सकते हैं। अगर बच्चा 6 माह का है तो आप उसे ये टीस्पून 2 भर के पिला सकते हैं, या पूरी वो जो फ्रूट स्पून होती है वो यूज़ कर सकते हैं। और जो बड़े हैं वो तो पूरा मग पिए, कप पिए। और 4-4 घंटे के वक्फे पे तो ये दिन में ज़रूर कावा लेना चाहिए। कावा बहुत अच्छी चीज़ होती है। तो मेरे कावे दोनों बन चुके हैं। ये कर दिया चूल्हा बंद, ये भी कर दिया चूल्हा बंद। अब ऊपर दे देना है ढक्कन, ये दिया ढक्कन। ढक्कन जब कावा बन जाता है ढक्कन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। नाक की हड्डी का बढ़ जाना, गले की खराश, नसियान, आंतों की मुराद, नज़र की कमज़ोरी, सुस्ती, काली पैदा होना, खन्नाक, टीबी, देखिए कितना ज़्यादा अच्छा कावा है ये। और जैसे आजकल पाकिस्तान के हालात है ना कोरोना की वजह से, ये कावा हर घर में होना चाहिए, लाजमी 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 पीना चाहिए। कोई इतना महंगा नहीं है, आप इसे ऑर्डर करके भी मंगवा सकते हैं। हर शहर में आपको अब तो ये अपकरी की जो ब्रांच है वो खुल गई हुई है। तो मैं ये वाला कावा पीने लगी हूँ, बनफशी कावा। मुझे इसी की तलब थी और मैंने इसी को पीना था। आधा मैं कभी पीऊँगी, आधा बाद में पीऊँगी। हाँ, इसमें मैं शहद डालूँगी और जो है शिफा है वो डालूँगी। और अगर आपका दिल करे आप इसमें गुड़ की डली ऐड कर सकते हैं। गुड़ बहुत अच्छी चीज़ है, गुड़ आप लाजमी। और जब आपका गला दुख रहा हो ना तो गुड़ की जो हल्की सी छोटी सी डली लेके ना उसे मुंह में रख लें, उससे भी आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपका गला दुख रहा है, खांसी बहुत ज़्यादा है, नींद नहीं आ रही, तो उस गुड़ की डली को ना मुँह में रख लें। चबाना नहीं है, सिर्फ मुँह में रख के चूसना है, तो वो भी आपको बहुत अच्छी लगेगी, पसंद आएगी। मतलब उसका जो फ़ायदा है वो आपको पता चल जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आए दिल चाहे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कावा ज़रूर ट्राई कीजिएगा।